क्या तुम जानते हो जो टिकट के साइड में छोटे छोटे होल होते हैं, ये क्यों होते हैं भाई? इनका तो कोई काम ही नहीं है। तो देखो, जब टिकट प्रिंट होता है तो वो एक एक करके प्रिंट नहीं होता है, पूरी एक लंबी सी सीट प्रिंट होती है। और ये जिस पेपर पर प्रिंट होता है उस पेपर का नाम कंटिन्यूअस पेपर होता है, जिसके साइड में छोटे छोटे छेद होते हैं और वो काफी लंबा होता है, जिससे वो प्रिंटर में बिना रुके चलते रहता है। और जब इसे प्रिंटर में डाला जाता है तो प्रिंटर में लगा व्हील इसके छेद की मदद से इसको सीधा आगे की तरफ ढकेलते रहता है, जिससे टिकट एकदम परफेक्ट प्रिंट होता है। और इनके होल में एक सिगरेट कोड छिपा होता है, जिससे ये पता चलता है कि टिकट असली है कि नकली। मतलब ये होल्स काफी काम के होते हैं।